बच्चों आज हम पढ़ेंगे एनिमल्स एंड देयर यंग्स वन, यानी कि जो एनिमल्स होते बड़े होते हैं और उनके बच्चे यानी छोटे, उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं इसके बारे में। ये है हॉर्स। हॉर्स हॉर्स के बच्चे को कहते हैं फॉल। क्या कहते हैं? फॉल। ये है शिप। यस, ये है शिप। को शिप कहते हैं और इसके किड्स को लैम्प कहते हैं। ये है गूस। क्या है? गूस। इसके बेबी को गोसलिंग कहते हैं। ये है हैन। बड़े को हैन कहते हैं, उनकी बेबी को चिक कहा जाता है। ये है गोट। गोट। यस, इसे गोट कहते हैं और इसके बेबी को किड कहते हैं। काऊ। क्या है? काऊ। काऊ के बेबी को काल्फ कहते हैं। बड़े को काऊ कहते हैं, उनकी बेबी को कल्फ कहते हैं। ओके बच्चों। ये है डक। क्या है? डक। डक के बेबी को डकलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? डकलिंग। ये है पिग। क्या है बच्चों? पिग। यस, बड़े को पिग कहते हैं और उनके बेबी को पिगलेट कहते हैं। क्या कहते हैं? पिगलेट। तो बच्चों आज हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा एनिमल्स के यंग्स को क्या कहते हैं, यानी जब एनिमल्स यंग्स में होते हैं तो उन्हें किस नाम से बुलाया जाता है इंग्लिश में। यानी जैसे हॉर्स बड़ा था तो उसको हॉर्स कहते हैं। हॉर्स के बेबी को क्या कहते हैं? गोट के बेबी को क्या कहते हैं? काऊ के बेबी को क्या कहते हैं? डक के बेबी को क्या कहते हैं? पिग के बेबी को क्या कहते हैं? ये सब आज आप लोगों ने देखा और सीखा। Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. It really helps.